तो नमस्कार भाई लोगों, आप लोग कैसे हैं? आई होप बढ़िया होंगे। मैं अभी आ गया हूँ मैं फिर से मेरे मार्केट में। अरे यहाँ पर तो बहुत सारे लोग था, तो क्या करें, मुझको और कुछ शर्म नहीं आता है। मुझको अभी तो मजा आ रहा है पब्लिक में ब्लॉग बना के लिए। तो मुझको Oh my god. खूब मजा आता है, पब्लिक मुझको देख रहा है और जोश होता है जो होता है। मुझको तो मजा आता है पब्लिक में ब्लॉग बनाने के लिए।